السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال جل وعلا في مقام آخر، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه اجمعين. محترم علماء کرام، اسلامی بھائیو، بزرگوں، نوجوانوں، عزیز بچوں اور محترم پردہ نشین خواتین اسلام، آج کے ہمارے اس درس کا موضوع ہے حیات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چند اہم گوشے. میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی دو الگ الگ جگہوں سے ایک آیت مکمل اور دوسری آیت کا ٹکڑا آپ کے سامنے پڑھا ہے. ایک آیت میں اللہ رب العالمین نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں آنے کا مقصد بیان کیا ہے کہ آپ دنیا میں کیوں آئے تھے، اور دوسری آیت کے اندر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ہم تمام انسانوں کے لیے اللہ نے اسوہ حسنہ اور نمونہ قرار دیا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا تذکرہ اس لیے تاکہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ کو اپنا سکے، ان کے طریقے کو اختیار کر سکے. ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اس لیے بھی بیان کرنا چاہیے اور جاننا چاہیے تاکہ ہمیں صحیح اور غلط کے درمیان فرق معلوم ہو سکے. ہمیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری زندگی کے حوالے سے تمام تر چیزوں کا علم اس لیے ہونا چاہیے تاکہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق مکمل طور سے ادا کر سکیں. اس لیے کہ اب وہی اسوہ حسنہ ہیں، وہی متبوع ہیں، وہی وہ ذات ہیں جن کی اتباع کرنا، ان کے بعد کوئی نبی، کوئی پیغمبر، کوئی رسول آنے والا نہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے، آپ کی زندگی کے بارے میں جاننے اور اس کے مطابق عمل کرنے میں ہی ہمارے لیے نجات ہے اور ہمارے لیے یہی کامیابی کا راستہ. یہ ربیع الاول کا مہینہ شروع ہوا، اس مہینے میں کثرت سے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا تذکرہ کیا جاتا، خاص طور سے محبت رسول کا موضوع بیان کیا جاتا. جبکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان کرنے کا کوئی خاص موقع نہیں ہونا چاہیے. یہ وہ موضوع ہے جو سال بھر میں کبھی بھی بیان کیا جا سکتا، چاہے وہ محبت رسول ہو، حیات رسول ہو، سیرت رسول ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے کسی گوشے پر بات ہو رہی ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی مختلف حیثیتیں جو ان حیثیتوں میں سے کسی بھی حیثیت سے بات کی جا سکتی ہے سال بھر میں کسی بھی موقع پر کسی بھی وقت. کیوں؟ اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے سال کے 360 یا 365 دن اور مہینے کے 29, 30, 31 دن، ہفتے کے 7 دن، دن کے 24 گھنٹے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے، نمونہ ہے. میں آپ کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے چند اہم گوشوں کا تذکرہ کروں گا، لیکن اس سے پہلے میں آپ کے سامنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی
का एक सरसरी तस्करा करता चलता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 रबीउल अव्वल या बास जैसा कि बाज़ लोगों ने लिखा है और जो हमारे यहाँ मशहूर है 9 रबीउल अव्वल को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, बरो सोमवार पीर के दिन 20 या 22 अप्रैल 571 ईस्वी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए। मक्का में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश, आपकी पैदाइश से पहले आपके अब्बा अब्दुल्ला का इंतकाल हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलीमा सादिया के यहाँ बनू साद के महल्ले में अपने बचपन के अय्याम गुजारे और जब 4 साल की आपकी मुद्दत हुई उस मौके से जिब्रील अमीन अलैहि सलातु वस्सलाम आए और आप हलीमा सादिया के महल्ले में थे, बच्चों के साथ खेल रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्रील अमीन अलैहि सलातु वस्सलाम ने लिया, आपके सीने को चाक किया, दुनिया का पहला ऑपरेशन हुआ, आपके दिल को निकाला, जमजम के पानी से धोया और उसके अंदर से जो शैतान का हिस्सा था वो बाहर निकाल करके फेंक दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी ज़िंदगी में ये पहला शक्के सदर सीना चाक किए जाने का वाकया पेश आया। इस वाक़े से हलीमा सादिया घबराई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लाकर उनकी माँ के हवाले कर दिया। 6 साल की आपकी उम्र हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी माँ के साथ मदीने गई हुई थी, वापसी में रास्ते में अबुआ के मकाम पर आपकी माँ की तबीयत ख़राब हुई और वहीं आपकी माँ आमिना का इंतकाल हो गया। वहाँ से आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने आपकी परवरिश की। 8 साल 6 महीने 12 दिन के हुए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब की वफ़ात हो गई। यहाँ से लेकर के 8 साल की उम्र से लेकर के 50 साल की उम्र तक सारा देख रेख अब अबू तालिब ने, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हैं, उन्होंने किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 एज की उम्र में पहुँचे और आप थोड़े से जवान हुए, शुरूर थोड़ा सा बालिग हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का वालों की बकरियाँ चराई, चंद पैसों के इवज, मामूली रकम के इवज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का वालों की बकरियाँ चराई। 15 साल की उम्र हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जंग में शरीक हुए जिसे जंगे फिजार कहा जाता है। 25 साल की उम्र हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी की और उससे पहले आपको तिजारत का अच्छा खासा तजुर्बा हो चुका था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पहली बीवी हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के माल को लेकर के आप शाम गए और आपने तिजारत किया। उससे पहले आप अबू तालिब अपने चचा के साथ तिजारत की थोड़ी बहुत सूझबूझ आपने हासिल कर ली थी। 25 साल की उम्र में आपकी शादी हुई और फिर ये सिलसिला आगे से शादीशुदा ज़िंदगी का आगे बढ़ा। 35 साल की उम्र हुई, खाने काबा को दोबारा से बनाने का वाकया पेश आया। खाने काबा की दीवारें कमज़ोर हो गई थी, मक्के वालों ने फैसला किया कि खाने काबा को ढा करके दोबारा से तामीर किया जाए क्योंकि वहाँ रखे हुए सोने जेवरात दीगर चीज़ें चोर उछक्कों ने चुरा लिया करते थे। दीवारें नीची थी और कभी भी दीवार गिर सकती थी सैलाब की वजह से। दोबारा से तामीर शुरू हुई, हजरे असवद को उसके मकाम पर रखने का मौका आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दानिशमंदी का फैसला किया और आपने सारे लोगों को मिला करके हजरे असवद को एक चादर में रखा, उसे उठाया गया और जब हजरे असवद के मकाम तक वो चादर पहुंची आपने अपने हाथों से हजरे असवद को उठाकर उसकी जगह पर रख दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल के हुए, आपको नबूवत मिली और अल्लाह ने आपको नबी बना दिया। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक 5 आयतें नाजिल करके और फिर या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंदिर व रब्बका फकब्बिर सूरतुल मुद्दस्सिर की इब्तदाई कुछ आयतें नाजिल करके आपको रिसालत के मनसब पर फाइज कर दिया गया और आपसे कहा गया जाइए दुनिया में मक्का वालों के दरमियान दावत व तबलीग कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं से उठ खड़े हुए। 40 साल की उम्र से आपने ये काम शुरू किया। अगले 22 सालों तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी के दिन और रात में लोगों को अल्लाह के दीन की तरफ बुलाया। शुरू के 3 साल आपने छुप छुपा कर दावत व तबलीग का काम किया, पहले अपने घर वालों को, रिश्तेदारों को, साथियों को, दोस्तों को, अहबाब को पकड़ा। कुछ लोग मुसलमान हुए, कुछ लोगों ने इनकार कर दिया। 3 साल के बाद आलानिया तौर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत व तबलीग का काम शुरू किया और अगले 60 सालों तक
مکہ کی گلیوں میں, چوراہوں میں, بازاروں میں اور مسجد حرام میں جا جا کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت و تبلیغ کیا. جب یہ مدت اگلے چار سال کراس ہوئی, اس سے پہلے ہی آپ کے ساتھیوں پر ظلم و ستم کیا جانے لگا. نبوت کے پانچویں سال حبشہ ہجرت کرنے کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی. سات سال نبوت کے مکمل ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے خاندان کا بائیکاٹ کر دیا گیا. تین سال تک شعب ابی طالب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم رہے. پچاس سال کی عمر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوئی. نبوت کے دس سال مکمل ہوئے اور یہ بائیکاٹ کا سلسلہ ختم ہوا اور یہ قید و بندش کی صعوبتیں ختم ہوئی. واپس ہوئے تو آپ کی چہیتی پیاری اکلوتی بیوی, سپورٹ کرنے والی بیوی اما خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا انتقال کر گئی. آپ کو ہر قدم پر سپورٹ کرنے والے آپ کے چچا ابو طالب داغ مفارقت دے گئے, ان کی بھی وفات ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم غم سے نڈھال, پریشان. مکہ والے آپ کی بات قبول نہیں کر رہے. چچا کی وفات کے بعد مزید ستانے کا, تکلیف دینے کا مرحلہ شروع ہو گیا. آپ نے مکہ والوں کو چھوڑ کر اب مکہ سے باہر طائف آپ گئے کہ وہاں کے لوگ آپ کی بات کو قبول کر لیں گے. سارے لوگوں نے آپ کی بات قبول کرنے سے انکار کر دیا. آپ کے پیچھے اوباشوں اور بدماشوں کو لگا دیا گیا, مارو, ستاؤ, گالیاں دو. اوباشوں اور بدماشوں نے, نوجوانوں نے مارا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک سے خون نکلا, اتنا نکلا کہ آپ کے جوتے میں وہ خون جم گیا. پہاڑ کا فرشتہ حاضر ہوا, کہیے ان طائف والوں کو دو پہاڑیوں کے درمیان رکھ کر پیس دیا جائے. اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلا, نہیں نہیں, میں اس لیے نہیں آیا, مجھے ان کی اگلی نسلوں سے یہ امید ہے کہ یہ ضرور ایمان قبول کریں گے. اے اللہ میری قوم کو ہدایت دے, یہ نہیں جانتی میں کون ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 53 سال ہوئی, نبوت کے 13 سال مکمل ہوئے. 13 سال مکمل ہونے سے پہلے ہی 12ویں سال حج کے موسم میں, 13ویں سال حج کے موسم میں مدینہ کے کچھ لوگوں نے, تقریباً یہ تعداد 100 کے قریب پہنچتی ہے, مدینہ کے لوگوں نے حج کے موسم میں آ کر کے گھاٹی کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنی, آپ کی بات کو قبول کر لیا, مسلمان ہو گئے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لگا, آپ نے مدینے والوں سے بیعت کر لی, اگر میں مکہ چھوڑ کر مدینہ آ جاؤں میرا ساتھ دو گے, دیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھیوں سے کہا ہجرت کے سفر پر روانہ ہو جاؤ. نبوت کے 13 سال مکمل ہوئے, 14ویں سال شروع ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی رفتہ رفتہ ہجرت کے سفر پر روانہ ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنا علاقہ, اپنا گھر, اپنا کنبہ, اپنے دیگر تمام وہ لوگ جو بچپن کے ساتھی تھے ان کو خیر آباد کہہ دیا. اللہ کی محبت کی خاطر, دین کی محبت کی خاطر دشمنوں نے مارنے کا پلان بنایا, آپ کو مارا جائے گا, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بچایا اور آپ بحفاظت مکہ سے مدینہ پہنچ گئے. مدینہ پہنچنے کے باوجود بھی مکہ والوں نے چین و سکون کا سانس نہیں لینے دیا, بلکہ آپ سے جنگیں کی. جنگ بدر ہوئی, جنگ احد ہوئی, جنگ خندق ہوئی, آگے کئی ایک جنگیں ہوئیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر قدم پر اللہ کی مدد کے ساتھ اپنے صحابہ کے ساتھ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کافروں کو کئی ایک موقع سے شکست دی. اسلام بڑھتا رہا, بڑھتا رہا, بڑھتا رہا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کا پہلا اور آخری حج اپنی وفات سے 3 مہینے پہلے سن 10 ہجری میں ذوالحجہ کے مہینے میں کیا. اور آپ نے ایسی کئی نشانیاں صحابہ کے درمیان رکھ دی کہ میرا کام مکمل ہو چکا ہے, اب میں دنیا سے جانے والا ہوں. بالآخر 12 ربیع الاول سن 11 ہجری بروز پیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دار فانی سے رخصت ہو گئے. آپ کی وفات ہو گئی, آپ کا انتقال ہو گیا. صحابہ کا یہی عقیدہ تھا, اسی لیے صحابہ کرام نے نماز جنازہ پڑھی اور آپ کو قبر کے حوالے کر کے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نے اپنی ذمہ داریاں انجام دینا شروع کر دیا. یہ ایک سرسری سا تذکرہ میں نے آپ کے سامنے کیا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا. میرے بھائیوں, بزرگوں, نوجوانوں, اسلامی ماؤں اور بہنوں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھو.
आपकी हयात तय्यबा का मुताला करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा में हमारे लिए ऐसी रोशन मिसालें हैं, वल्लाही अगर नबी की सीरत का मुताला करो और दुनिया वालों को ये पैगाम दो, ख़ास तौर से उन लोगों को जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से तरह तरह की बातें करते हैं उनकी ज़ात से मुताल्लिक, उनको बताओ कि नबी की ज़ात पर उंगली उठाने से पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ो, वल्लाही अगर तासुब की ऐनक उतार कर दुनिया का कोई भी बंदा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ ले तो हो सकता है वो ईमान ना लाए। ईमान ना लाए मुमकिन है, लेकिन ऐसा कोई ऑप्शन उसके पास नहीं बचेगा कि वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाला ना बन जाए। ये दुनिया वालों को पैगाम देने की ज़रूरत, ये सरसरी तस्करा मैंने आपके सामने किया। अब आइए मैं आपके सामने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के हवाले से मुख्तलिफ गोशों का तस्करा करता हूँ। 10 बातें मैंने लिख रखी हैं, इंशाअल्लाह आपके सामने बयान करूँ, और ये 10 बातें बड़ी अहम हैं, ज़रूरत के लिहाज से मैंने इन 10 बातों का इंतखाब किया, वरना बातें तो इतनी हो सकती हैं सहाबे किराम ने, ताबईन ने, तबा ताबईन ने, आज के ज़माने में सीरत लिखने वालों ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के हवाले से ऐसी ऐसी बातें नोट कर रखी हैं कि वल्लाही ताज्जुब होता है कि किसी की ज़िंदगी के हवाले से एक मतलब मामूली से मामूली बात भी लिखी हुई है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आला मकाम पर होने की एक दलील है। और किसी ने कुछ दिनों पहले बड़ा प्यारा जुमला कहा कि अगर कि जिस तरीके से सहाबे किराम ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को महफूज किया है, ऐसे आज के ज़माने में वीडियोग्राफी में भी वो चीज़ें मौजूद नहीं होती, वीडियो रिकॉर्डिंग में भी वो चीज़ें मौजूद नहीं होती हैं कि किसी की ज़ात का एक एक हिस्सा, एक एक पल, नबी ने ये काम कैसे किया, ये कैसे किया, ये कैसे किया, चले कैसे, बोले कैसे, खाए कैसे, और आपके आने जाने का अंदाज क्या होता था, मिलने मिलाने का अंदाज क्या होता था, मुलाकात का अंदाज क्या होता था, खुतबा देने का अंदाज क्या होता था, नमाज पढ़ाने का अंदाज क्या होता था, जोहर और असर की सिर्री नमाज पढ़ाने का तरीका क्या होता था, आपके मुंह से बोल निकले तो ऐसे निकले कि सहाबे किराम गिन सकते थे कि नबी कितने अल्फाज, कितने जुमले अपनी जबान से निकाल रहे। एक एक बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी की मौजूद है सीरत की किताबों में। सीरत पढ़ो, सीरत पढ़ो, नबी की सीरत तय्यबा का मुताला करो। आज हमारे नौजवान नबी के बारे में उतना नहीं जानते जितना किसी नाचने गाने ठुमका और मुजरा करने वालों के बारे में जानते। ये बड़े अफसोस की बात, ये बड़े अफसोस की बात कि आप उस नबी को, जिस नबी को मानने का दावा आपका है, जिस नबी से मोहब्बत करने का दावा आपका है। देखिए रबीउल अव्वल शुरू हुआ, हमारे भाई डीजे, म्यूजिक, नाचना गाना थिरकना, ये सारी चीज़ें करें, ये बहुत गलत तरीका। नबी की मोहब्बत के नाम पर ये किया जाए, ये बहुत गलत बात है। नबी से मोहब्बत है तो नबी का तरीक़ा अपनाइए, नबी के बारे में जानिए, नबी की सीरत का मुताला कीजिए, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के जितने भी गोशे हैं उनको जान करके अपनी ज़िंदगी में बरतने की कोशिश कीजिए। नंबर एक, मेहनत करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का एक गोशा और उसका पैगाम, मेहनत करो और हलाल कमाओ, चाहे आपको कोई छोटा काम ही क्यों ना करना पड़े। मैंने कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकरियां चराई हैं, और आपने सहाबा के दरमियान एक मर्तबा कहा मा बअसल्लाहु नबियन इल्ला रअल गनम, दुनिया में जितने नबी आए सारे नबियों ने बकरियां चराई। सहाबा ने पूछा आपने भी बकरियां चराई हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ मैंने भी बकरियां चराई हैं, मक्का वालों की आला करारीत चंद सिक्कों के इवस, फला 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 की बकरियां हैं, मैं बकरियां ले जाकर के चराता था, उसके बदले मुझे थोड़ा सा पैसा उस जमाने के हिसाब से जो भी सिक्का राइश था वो मुझे मिल जाया करता था। मेहनत कीजिए, हलाल कमाइए, हलाल खाइए, शॉर्टकट मत अपनाइए, गेम खेल करके पैसा मत कमाइए, सूदखोरी मत कीजिए, हैवी डिपॉजिट पर कारोबार मत कीजिए, ये हराम है। हमारे आज के अपने मुसलमान जल्दी से ज़्यादा पैसा आ जाएगा हैवी डिपॉजिट पे काम कर रहे हैं, घर दे रहे हैं घर ले रहे हैं, ये हराम है। शॉर्टकट मत अपनाइए, आप झोपड़ी में रहिए, आप टीन शेड के मकान में रहिए,
आप पतरे के मकान में रहिए लेकिन हराम से अपने आप को बचाइए। आप चाय बेच लीजिए, आप बिस्किट बेच लीजिए, आप घूम घूम करके फेरी का काम कर लीजिए, लेकिन आप लोन पर लेने और देने का काम मत कीजिए। बड़ी आसानी से बैंक से लोन लेकर के लोग घर ले रहे हैं। आजकल तो समाज में भौकाल बनाने के लिए लोग आईफोन ले लेते हैं, 1,00,000 का ईएमआई पर किस्तों पर चुकाएंगे। क्या है भाई, ये लोगों में स्टेटस बढ़ाओगे, मकान बड़ा हो जाएगा, इज्जत मिल जाएगी, और आईफोन लेने के बाद फिर कवर नहीं लगाता, कैसे पता चलेगा आईफोन लिया है? यहां दिखना चाहिए आईफोन लिया है। स्टेटस, मकाम, नबी से ऊंचा मकाम है आपका, नबी से बड़ा मकाम रखते हैं आप, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़े हैं आप, नबी ने बकरियां चराई। हलाल कमाने के लिए जो रास्ता आपको अल्लाह ताला ने ताकत दी, जवान बनाया, तंदुरुस्त बनाया, कमाइए हलाल तरीका इख्तियार की, कोशिश कीजिए, मेहनत कीजिए, भाग दौड़ कीजिए, हाथ पैर मारिए। अल्लाह अल्लाह करने से माल नहीं मिलता, सिर्फ दुआएं कर लेने से अल्लाह की मदद नहीं आती, दुआएं भी कीजिए, अल्लाह से मदद मांगिए, हाथ पैर मारिए, कोशिश कीजिए, दौड़ भाग कीजिए। हराम कमाई से ज्यादा पैसा कम वक्त में आ सकता है, लेकिन अल्लाह ताला पूछेगा हराम माल से पले हुए जिस्म की इबादतें अल्लाह कबूल नहीं करता। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का एक अहम गोशा, और ये तो आपने बकरियां चराई ना, उससे आगे बढ़िए, आपने तिजारत किया है, आपने तिजारत किया है, तिजारत कीजिए, कहीं कोई अच्छी जॉब है, हलाल जॉब है, आप जॉब कीजिए, किसी के यहां मजदूरी कर लीजिए। हमारे लोग क्या कहेंगे, ये काम करूंगा लोग क्या कहेंगे, लोगों के चक्कर में आप हराम खाएंगे, लोगों के चक्कर में आप हलाल छोड़ करके हराम खाएंगे, खाइए, अल्लाह ताला को हिसाब दीजिएगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अल्लाह ने तमाम रसूलों को, ईमान वालों को, इंसानों को हलाल खाने, हलाल कमाने, हलाल पहनने, हलाल ओढ़ने और हलाल माल इस्तेमाल करने का हुक्म दिया है, और हराम से हर मुमकिन बचने की ताकीद की है। ये पहला गोशा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का। दूसरा गोशा, अपनों और गैरों सभी के लिए फायदेमंद बनिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी आप हर एक के लिए फायदेमंद थे, हर एक के लिए, आपकी जात से कभी किसी का बुरा नहीं हुआ, कभी किसी का बुरा नहीं, चाहे नबी बनाए जाने से पहले की बात हो या नबी बनाए जाने के बाद की बात हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा लोगों का फायदा किया। आपको पता है जब हिजरत के सफर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले, इतना कठिन मरहला, आपके कत्ल करने का प्लान हो चुका है, आपके घर को मक्का वालों ने घेर करके रखा हुआ है, जैसे ही निकलेंगे मार दिए जाएंगे, घेर करके रखा हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचाजाद भाई अली बिन अबी तालिब को बुलाया, कहा ये लो, ये मेरे पास मक्का वालों की फला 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 की अमानतें हैं, फला फला की अमानतें हैं, मैं दे करके जा रहा हूं, मेरे बाद फला जिसकी जिसकी अमानतें हैं लौटा करके तुम भी मुझसे मदीना आ मिलना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं मक्का वालों का वो माल लेकर के चले जाते, बहिफाजत निकल गया, किसी को पता तक नहीं चला। वजअल्ला मिन बैन अयदीहिम सद्दा व मिन खल्फिहिम सद्दा फअख्शैनाहुम फहुम ला युबसिरून। आप अपने घर से निकले, मुट्ठी मिट्टी मारी सारे काफिरों के चेहरे पर, अल्लाह ने निगाहें उचक ली और आप बहिफाजत बाहर निकल गए। आप घर से, मक्का वाले सारे आपके दुश्मन, आपके मुखालिफ, आपको मारने वाले, सताने वाले, आपको मजनून, शायर, साहिर, जादूगर, काहिन, पागल कहने वाले सारे आपके खिलाफ, और ये आपको मारने के दर पे हैं, लेकिन कुर्बान जाइए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा पर कि आपने ऐसे नाजुक मोड़ पर भी मक्का वालों की अमानतों का ख्याल रखा, कहा मेरे बाद फला फला को उनकी अमानतें दे करके तुम भी मदीना। अपने आप को दूसरों के लिए भी, अपनों के लिए भी, समाज के लिए भी फायदेमंद बनाइए। आपकी एक बहुत प्यारी तालीम है, खैरुन्नास अनफअहुम लिन्नास। आज हमारे यहां दुकानदार दो नंबर का माल एक नंबर कहकर बेच देता है, दो नंबर माल एक नंबर कहकर बेच देता है, डंडी मारता है,
कांटे मारता है, खराब माल डैमेज माल को उसे अच्छा बना करके पेश कर देता है, और बसा औकात धोखा दही के जरिए लोगों को अपने माल की जो है सप्लाई कर देता है, माल कमा लेता है, पैसे कमा लेता है। ये लोगों के साथ फायदेमंद होना नहीं है, लोगों के लिए फायदेमंद बनिए जैसा कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। तीसरी बात, अपनी किसी हरकत से या बात से कभी किसी को तकलीफ मत दीजिए, कभी किसी को तकलीफ मत दीजिए। अब आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कहती हैं, मन तक़मा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिनफ्सिही अबदा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जात के लिए कभी किसी से इंतकाम नहीं लिया। किसी को तकलीफ देना तो छोड़ो, जिन्होंने आपको तकलीफ दी थी उनको भी आपने उनसे इंतकाम नहीं लिया। जब बात अपनी जात की, अपनी जात की, आज हम अपनी हरकत से अपनी बात से किसी को कितना तकलीफ देते हैं, बहुत तकलीफ दे रहे हैं अपनी हरकत से। यहां कितने लोग बैठे हैं सिगरेट पीने वाले, पीते होंगे, हराम है, छोड़िए इसको, गलत आदत है। बीड़ी पीने वाले, गलत है, लेकिन अगर भाई आपका इसरार है कि आप पिएंगे तो ये रोड पर चलते हुए तो कम से कम मत पीजिए। ये चलते हुए आप सिगरेट और बीड़ी का कश ले रहे, धुआं उड़ा रहे, आगे पीछे कौन आ रहा है कौन जा रहा है क्या परवाह आपको, है ना? ये आप अपनी हरकत से तकलीफ दे रहे हैं, अपनी हरकत से तकलीफ दे रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला दरार वला दिरार, ना खुद को तकलीफ दो और ना किसी और को तकलीफ पहुंचाओ। तुम्हारी जात से किसी का कभी भी बुरा नहीं होना चाहिए, चाहे हरकत हो या बात हो। कभी आज हमारे यहां नौजवान अजीब अजीब अंदाज में बातें करते हैं, इनकी बातें गालियों से शुरू होती है, गालियों पर खत्म होती, अबे तबे और न जाने क्या क्या, छोटी छोटी लगता है इनको नहीं ये चलता है, बातों में गालियां, अल्फाज में गालियां, जुमलों में गालियां, घर में बाप और मां भी अपने बच्चों को गालियां दे रहे होते, माएं अपनी बच्चियों को गालियां दे रही होती, क्या ये कौन सी तरबियत आप कर रहे हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से आता है, लम यकुन फाहिशन वला मुतफहिशा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुरी गुफ्तगू करने वाले नहीं थे, आप बुरा बोलने वाले नहीं थे, आपकी बातों में एक मोहब्बत वाली जो है मोहब्बत वाले जुमले हुआ करते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का एक अहम गोशा यह है कि आप अपनी हरकत से किसी को तकलीफ ना दें और अपनी बात से किसी को तकलीफ ना दें। हमारा एकदम नेचर बदल गया, एकदम हमारा रवैया तब्दील हो गया, हम अपनी हरकत से भी तकलीफ देते हैं और अपनी बात से भी तकलीफ देते हैं। ये तीसरी बात। नंबर चार, इतने उम्दा और आला अखलाक के मालिक बनो कि दुश्मन और आपका मुखालिफ भी इसकी गवाही दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पता है आपको, आपके दुश्मन थे मक्का वाले, लेकिन उसके बावजूद क्या कहते थे, क्या कहते थे, सादिक और अमीन कहते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली मर्तबा मक्के वालों को दावत दी सफा पहाड़ी पर चढ़कर, कहा कि अगर मैं ये कहूं पीछे पहाड़ के एक दुश्मन है, यकीन करोगे? क्या कहा, मा जर्रबना अलैका इल्ला सिदका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको सच के अलावा कभी कुछ बोलते नहीं देखा, जब भी आप बोले सच बोले। यह आपके किरदार की गवाही, यह आपके आला अखलाक की गवाही है कि भरे बाजार में खड़े हो जाओ तो कोई आपकी जात पर उंगली ना उठा सके। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब आप आगे बढ़े दावत तबलीग का आपने आगाज किया तो जानते, अच्छा छोड़े बात, ये तो नबी बनाए जाने के बाद की बात है ना, नबी बनाए जाने से पहले भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी कोई गंदा काम नहीं किया, कभी कोई गंदा काम नहीं किया, कोई बुरा काम नहीं किया। आपका अखलाक, आपका कैरेक्टर, आपका किरदार नबूवत से पहले भी साफ और शफाफ और नबूवत के बाद भी, नबूवत के बाद भी, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आला किरदार है कि आपने जब नबूवत का आगाज किया, मक्के वालों ने इनकार किया, तो मक्के वालों के सामने बड़ी मोहब्बत से नबी ने एक बात रखी, कहा मक्के वालों, फकद लबिस्तु फीकुम उमरन मिन कबली, मैं वही मोहम्मद हूं, मैं वही इंसान हूं कि जिसकी 40 साल जिंदगी तुमने देखा है, जिसके दिन, जिसकी रातें, जिसके उम्र के अयाम तुमने देखे हैं, मैं तुम्हारे दरमियान एक लंबा अरसा गुजार करके आया हूं, जिसका एक एक लम्हा तुमने अपने
किया, आज जब मैं तुम्हें एक अल्लाह की तरफ बुला रहा हूँ मेरी बात का इनकार क्यों कर रहे हो? अफला ताकिलून, क्या तुम्हारे पास अकल नहीं? इतने उम्दा अखलाक के मालिक बने, इतना आला किरदार अपनाइए। तहरीर से मुमकिन है ना तकरीर से मुमकिन वो काम जो इंसान का किरदार करे। आपका किरदार समाज में बहुत अजीम होना चाहिए, बहुत अजीम होना चाहिए। अपने आप को आला और उम्दा अखलाक का मालिक बनाइए, इतना आला अखलाक नबी का कि अल्लाह ने कहा वइन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम। मक्का वाले कह रहे ये मजनून है, मक्का वाले कह रहे हैं ये पागल है, मक्का वाले कह रहे हैं ये शायर है, मक्का वाले कह रहे हैं ये जादूगर है। अल्लाह कह रहा मा अंत बिनिअमति रब्बिका बिमजनून। ओ नबी, आप अपने रब की नेमत से पागल नहीं हैं। वइन्ना लकल अजरन गैर ममनून, आपका अजर और सवाब अल्लाह के पास इतना है कि काउंट नहीं किया जा सकता। वइन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, आप अखलाक के बहुत आला मकाम पर है। पूछने वाले ने पूछा अम्मा नबी के अखलाक कैसे थे बताओ? अम्मा आयशा ने कहा कुरान नहीं पढ़ा, कुरान में जो कुछ है वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक। मेरे भाइयों, अपने अखलाक को, अपने किरदार को अमदा बनाओ, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का एक अहम गोशा। पांचवीं बात और बड़ी अहम बात, बुरे हालात और आने वाली तकलीफ़ों पर सब्र करो, सब्र करना सीखो। और ये सब्र कैसे आता है आपको बताऊं? हमारे यहाँ आज कोई नौजवान है, उसकी अम्मा का इंतकाल हो जाए, इतना दुख इतना गम ले लेता है, फिर वो दोस्तों की महफिल में जाना छोड़ देता, काम काज में उसका मन नहीं लगता। कोई बाप है, उसके जवान बेटे का इंतकाल हो जाए, उसके बाद से वो अपने आप को उसी तकलीफ उसी मुसीबत में रखता है। जब कभी ज़िंदगी में मुसीबत आए ना, परेशानी आए, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद कर लेना। मैंने आपकी ज़िंदगी का एक सरसरी तस्करा शुरू में किया, फिर से कर रहा हूँ, बहुत इख्तिसार। क्या है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में कितनी तकलीफ़ें पता है? बताऊँ आपको, तस्करा करो। आपकी पैदाइश से पहले आपके अब्बा का इंतकाल, 6 साल के हुए अम्मा भी चल बसी, 8 साल के हुए दादा भी चल बसे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी हुई 25 साल की उम्र में, आपको 4 बेटियां हुई, 4 बेटियां, आपके 3 बेटे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तीनों बेटों का बचपन में इंतकाल हो गया आपकी अपनी ज़िंदगी में। आपकी 3 बेटियों ज़ैनब, रुकैया, उम्मे कुलसूम, तीनों का आपकी अपनी ज़िंदगी में इंतकाल हुआ। उम्र कितनी? 30 से 35 साल के दरमियान। आप 50 साल के हुए, आपकी बीवी खदीजा का इंतकाल, आपको सपोर्ट करने वाले चचा अबू तालिब का इंतकाल, आपकी एक और बीवी दूसरी बीवी ज़ैनब बिनते खुज़ैमा उम्मुल मसाकीन रज़ियल्लाहु अन्हा का इंतकाल। आपने नबूवत का आगाज़ किया, आपके अपने लोग आपके दुश्मन बन गए, मारा पीटा सताया, क्या क्या नहीं कहा। आपका नाम मोहम्मद था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मक्के वालों ने मोहम्मद के बजाय मुज़म्मम कहा। ये वो नहीं है जिसकी तारीफ की जानी चाहिए, ये वो है जिसकी तनकीस मजम्मत बुराई बयान की जानी चाहिए। नबी से सहाबा कहते थे ये आपको मोहम्मद कहते हैं, नबी कहते थे नहीं नहीं ये मुझे नहीं कहते, ये मेरा नाम मोहम्मद है। वो मुज़म्मम कह रहे हैं, किसी और को मुराद ले रहे हैं। वो मेरे भाइयों, जिंदगी में तकलीफें आती रहती हैं। नबी को सजदे की हालत में ऊंट की ओझड़ी डाल दी गई, आपके गले में चादर डाल करके आपको मारने का प्लान बनाया गया, आपके ऊपर छत से पत्थर डाल करके लुढ़का करके आपको मारने की साजिशें की गई। कदम कदम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में तकलीफें, क्या आपकी जिंदगी में इतनी तकलीफें आई? क्या आपकी हयात में इतनी तकलीफें आई जितनी तकलीफें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में? और ये तो वो है जो नुमाया हैं, जो ज़ाहिर हैं, जिनका तस्करा मैंने आपके सामने इख्तिसार के साथ किया है, वरना कदम कदम पर मुसीबतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में, आपकी ज़िंदगी में कदम कदम पर मुसीबतें, लेकिन आपने सब्र किया, सब्र का दामन पकड़े रखा, अल्लाह मेरे साथ है। इन्नल्लाह मअस्साबिरीन। दुनिया में तकलीफ आए, अभी आयत करीमा आपने तिलावत कलामुल्लाह में सुना, इन्नल्लाह मअस्साबिरीन। तकलीफ आए सब्र करो, फायदा क्या मिलेगा? अल्लाह आपके साथ हो जाएगा, और जिसके साथ अल्लाह हो उसका कभी घाटा खसारा और नुकसान नहीं हो सकता।
आने वाली तकलीफ पर, बुरे हालात पर सब्र करना सीखो। वो तकलीफ़ें आती जाती रहती हैं, वो ज़िंदगी क्या जिसमें तकलीफ़ ना हो, वो ज़िंदगी क्या जिसमें मुसीबतें ना आएँ, वो ज़िंदगी ज़िंदगी नहीं है जिसमें आपको बुरे हालात का सामना ना करना पड़े। वो आराम जन्नत में मिलेगा इंशाअल्लाह, वो आराम जन्नत में मिलेगा। दुनिया आराम की जगह नहीं है। दुनिया में अगर अपने आप को ईमान वाला कहते हो तो नबी की हदीस है, अद्दुनिया सिजनुल मोमिन, दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है, और जेल में कैद खाने में अपनी पसंद का कुछ नहीं मिलता। इस बात को याद रखो, सब्र करो, बुरे हालात का मुकाबला करो, आगे बढ़ो। बातें बहुत सारी हैं, ये नंबर पाँच। नंबर छः, नंबर छः, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का एक अहम गोशा, मायूसी को अपने करीब मत आने दो। जिंदगी में कभी भी मायूस मत हो, कभी भी नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी मायूस नहीं, कभी। सख्त से सख्त हालात आपकी जिंदगी में आए, जंगे बद्र 313 सहाबा सामने, 1000 का लश्कर हथियार के साथ, सवारियों के साथ, घोड़े हैं, खाना पीना सब है, इधर 313 के पास कुछ चंद ऊंट, दो घोड़े, उसके अलावा हथियार नहीं, किसी के पास तलवार नहीं, किसी के पास नेजा नहीं, किसी के पास कुछ। मायूस नहीं, आपने नमाज पढ़ी, हाथ उठाया, अल्लाहुम्मा, अल्लाह से दुआ मांगी, अल्लाह से दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा इन तहलिक हाजी अलइसाबा फलन तुअबदा फिल अर्ज अबदा, अल्लाह अगर आज ये जमात हलाक हो गई तो फिर जमीन में तेरी इबादत करने वाले नहीं बचे। मायूस नहीं होना, हालात से घबराना नहीं है, हालात से घबराना नहीं है। आपकी जिंदगी में सख्त हालात आ जाएं, अल्लाह पर तवक्कुल कीजिए। ومن يتوكل على الله فهو حسبه, जो अल्लाह पर तवक्कुल कर ले अल्लाह उसके लिए काफी हो जाए। नबी ने हर मौके पर अल्लाह, एक बंदा आ गया तलवार खींच ली, नबी उठे पूछता है आपको मेरे हाथ से कौन बचाएगा, सब सारे बच्चे जानते हैं, अल्लाह, अल्लाह पर ये तवक्कुल होना चाहिए। अल्लाह के नाम पर आपने मक्का छोड़ा, मदीना हिजरत करके गए, अल्लाह ने कहा या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैक मिन रब्बिक व इन लम तफ़अल फमा बल्लगत रिसालता वल्लाहु यासिमुक मिनन नास, आप अपना काम कीजिए, अल्लाह आपको बचाएगा लोगों से। अल्लाह ने बचाया, आप अपने आप को अल्लाह के हवाले तो कीजिए, नबी की सीरत से सबक तो हासिल कीजिए। आप मायूस हो जाते हैं, आपके घर में इस तरह के हालात आ जाएं, औरत के यहाँ कुछ है, वो घर में औरत के यहाँ बच्चे नहीं हो रहे, औलाद नहीं हो रहे, घर वाले सब अपने घर वाले सताना शुरू कर देते, अजीब सा माहौल बना देते हैं, किसी नौजवान को रोजी नहीं मिल रही, जॉब नहीं मिल रहा, काम नहीं कर पा रहा, बेचारा कोशिश कर रहा, उसको इतने ताने इतने ताने इतने ताने कि बाद दफा वो खुदकुशी कर लेता है। एक बच्चा 10th में फेल हो गया, 12th में फेल हो गया, उसको इतना बुरा भला बोला जाता है कि ऐसा लगता है उसके सामने अब कोई ऑप्शन ही नहीं। क्यों भाई, क्यों भाई, जिंदगी 10th में ना पास हो जाने का नाम है, जिंदगी 12th में पास हो जाने का नाम है, जिंदगी नीट में कामयाबी का नाम है, 600 से ऊपर रैंक आ जाए यही कामयाबी का नाम है। ये कामयाबी है लेकिन कुल कामयाबी यही नहीं है। बच्चों को मायूस होना मत सिखाइए, बच्चों को मायूस होना मत सिखाइए, उन्हें रास्ता बताइए, खुद भी मायूस होने से बचिए। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का एक अहम गोशा है। सातवीं बात, एक जिम्मेदार इंसान जिम्मेदार शहरी और जिम्मेदार बंदा बन करके दिखाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तीनों काम किया। आप जहां रहे वहां के लिए फायदेमंद, मतलब जिम्मेदार शहरी। हमारे यहां लोग कचरा बाहर फेंक देते, यानी कुछ भी खाया बाहर, केला खाया बाहर, आइसक्रीम खाया बाहर, कोई कुरकुरे मुरमुरे चुरचुरे न जाने क्या क्या आता खाया पैकेट बाहर। क्यों भाई, गंदगी करने के लिए पैदा हुई है? कहते सारे लोग करते हैं, सारे लोग करते हैं, आप भी करेंगे? घर में कूड़ेदान नहीं है, कचरा फेंकने की जगह नहीं है, वहां फेंकिए ना। जिम्मेदार शहरी बनिए, जहां भी रहिए जिस जगह भी रहिए साफ सफाई का एहतमाम कीजिए, उस इलाके से मोहब्बत कीजिए, वहां के लिए खैर ख्वाह रहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में रहे, खैर ख्वाह रहे, मदीना पहुंचे तो आपने क्या दुआ किया, अल्लाहुम्मा हब्बिब इलैना अल मदीना का हुब्बिना मक्का अव अशद्द मिन्हा,
کہا اللہ ہمارے دلوں میں مدینے کی محبت ایسے ڈال دے جیسے ہم مکہ سے محبت کرتے ہیں, یا مکے کی محبت سے زیادہ مدینے کی محبت ہمارے دل میں ڈال دے. ہمیں یہ ذمہ دار شہری, ذمہ دار انسان بنی, ذمہ دار انسان کہاں کیا ہو رہا ہے, کیا چل رہا ہے, کون برا کر رہا ہے, کون غلط کر رہا ہے, کیا ہو رہا ہے, ساری چیزیں جہاں بھی آپ روک سکتے ٹوک سکتے ہیں روکیے ٹوکیے, اپنے آپ کو اچھا بنا کر کے ذمہ دار مسلمان بنیے. اور مسلمان کا سب سے پہلا کام کیا ہے؟ اللہ کی عبادت کرنا. اللہ کی عبادت کیجیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی عبادت کے لیے خود کو قربان کر دیا. اتنے اعلیٰ مقام پر ہے پھر بھی راتوں کو اٹھ اٹھ کر نماز پڑھتے ہیں, اتنا پڑھتے ہیں کہ آپ کی ایڑی میں سوجن آ جاتا ہے. صحابہ پوچھتے ہیں اتنی عبادت کرنے کی کیا ضرورت, افلا اکون عبدا شکورا, کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ آج ہمارے یہاں کہتے ہیں لوگ سنت ہی تو ہے, سنت چھوڑ دیا. کیوں بھائی؟ سنت ہی تو ہے, گناہ تو نہیں ملے گا نا. ارے بھائی گناہ تو نہیں ملے گا لیکن ثواب تو چلا گیا نا, ثواب تو گیا نا. سنتیں چھوڑ چھوڑ کر کے کتنے ثواب سے محروم ہو. یہ اس کو ذمہ دار انسان اور ذمہ دار مسلمان بنیے, اللہ تعالیٰ کی عبادت کیجیے, اللہ تعالیٰ کے فرامین کی روشنی میں زندگی گزاریے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ ہمارے سامنے. نمبر آٹھ, گھریلو معاملات میں گھر والوں کا ساتھ دیجیے. ہمارے یہاں کا نوجوان نواب ہو گیا, اٹھ کر کے ایک گلاس پانی بھی نہیں پی پاتا, کس کو بولے گا؟ باجی کو, بہنی کو, امی کو, فلا کو, جو چھوٹا ہے اس کو اٹھ کر کے نہیں لے سکتے. امی جان کچن میں کھانا بنا رہی ہے پھر بھی آپ کو پانی امی جان کے ہاتھ کا چاہیے, نواب ہے آپ صلی اللہ. آج ہمارے یہاں یہ بڑا بندہ شادی شدہ ہے نا, بیوی کے ساتھ ہاتھ نہیں بٹا پائے گا. کیوں؟ لوگ کیا بولیں گے, لوگوں کو پتا چلے بیوی کھانا بنانے میں بیوی کا ساتھ دے رہا تو کیا ہو گیا بھائی؟ نبی نے ساتھ نہیں دیا؟ اپنے کپڑے خود سل لیے, جوتے خود ٹانک لیے, کبھی کوئی اور ضرورت پڑ لی وہ کام کر لیا. نبی سے زیادہ آپ معزز ہیں, نبی سے زیادہ مکرم ہیں آپ, نبی سے زیادہ آپ جو ہے اعلیٰ مقام والے. نبی نے گھر میں گھر والوں کا ساتھ دیا ہے, ہمارے یہاں لوگ نہیں کرتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوا بنائیے, چاہے آپ کی امی ہو, آپ کی بہن ہو, باجی ہو, آپا ہو, یا آپ کی اپنی بیوی ہو, ضرورت پڑے تو ساتھ دیجئے. دنیا بولتی ہے بولنے دیجئے. آپ اپنے گھر والوں کے کام نہیں آئیں گے کون آئے گا؟ آپ اپنی بیوی کے کام میں اس کا ہاتھ نہیں بٹائیں گے کون بٹائے گا؟ وہ بیچاری دکھ میں ہے, درد میں ہے, بیمار ہے, پریشان ہے, تکلیف میں ہے, لیکن پھر بھی آپ اسی پر پریشر ڈال, یہ بھی کرنا, یہ بھی کرنا, یہ بھی کرنا, یہ سارا کام کرنا, اس کے باوجود وہ آپ کے گھر کے اتنے کام کرتی ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے, سوچ بھی نہیں. اگر آپ اس کا ایک کام کر دیں گے, دو کام کر دیں گے, اس کو پانی لا کر کے دے دیں گے, باہر سے کچھ اور لا کر. آج ہمارے یہاں مرد, میں نہیں کہہ رہا یہ مرد کا کام, ہمارے یہاں کا مرد اتنا بس خالی پیسے کمانا سمجھتا ہے میری ڈیوٹی ہے, باقی سارا کام عورت کا ہے. کہاں کہاں ہے بھائی؟ کس جگہ ہے؟ کس نبی نے فرمایا آپ کو کہ خالی پیسہ کماؤ گھر میں نواب بن کر کے بیٹھو, کپڑا ٹائم پر استری نہیں ہوا تو چلاؤ, کھانے میں نمک زیادہ ہو گیا تو چلاؤ, نمک کم ہو گیا تو چلاؤ, چائے ٹائم پر نہیں ملی تو چلاؤ. چلانے کا کام ہے آپ کا. کیوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی ایک مثال آپ پیش کریں, کوئی ایک مثال. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا معاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طعاما قط, نبی نے کبھی کھانے میں عیب نہیں نکالا, ان اشتہاہ اکلا, اگر دل ہوتا تو کھا لیتے ورنہ چھوڑ دیتے. ہمارے یہاں دیکھیں کیسے کیسے بات. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیرت پڑھیے بھائی, اور صرف پڑھیے نہیں, جانیے نہیں, سنیے نہیں, صرف عمل میں لائیے, اس کو عمل میں لائیے, زندگی میں اس کو نافذ کیجیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے سارا طریقہ بتا کر کے گئے, ساری ایک ایک چیز, آپ کا چلنا, آپ کا اٹھنا, ساری چیزیں, آپ کا عمل, آپ کا قول, آپ کا فعل, آپ کی تقریر, ساری چیزیں ہمارے لیے روشن مثال ہیں اور ہمارے لیے قابل عمل ہے, اس پر عمل کرنا چاہیے. تو گھریلو معاملات میں گھر والوں کا ساتھ دیجیے. نمبر نو, عفو درگزر اور نرمی سے کام لیجیے. کبھی گھر میں کسی سے غلطی ہو جائے نا, باہر کسی سے غلطی ہو جائے, معاف کرنے کا جذبہ پیدا کیجیے. نبی نے اپنے دشمنوں کو معاف کیا, کتنی مثالیں آپ جانتے ہیں, فتح مکہ کی مثال آپ جانتے ہیں, مکہ فتح ہوا سارے مکہ والے آپ کے سامنے, جتنے بڑے بڑے دشمن ہیں سارے آپ کے سامنے, جنہوں نے آپ کے ساتھ جنگیں کی وہ آپ کے ساتھ, جنہوں نے آپ کو آپ کے گھر مکہ سے نکالا وہ بھی آپ کے سامنے,
इसके बावजूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं तुम्हारे साथ क्या किया जाए, मक्का वाले कहते हैं आप करीम हैं, करम वाले हैं, फजल वाले हैं, जूदो सखा लुटाने वाले हैं, आपकी ज़ात रहमतों वाली ज़ात है, आप करीम बाप के बेटे हैं, हमें आपसे रहमत की ही तवक्को है। ऐलान किया जाओ ला तसरीब अलैकुम अलयौम, कोई सरज़निश सबको माफ़ कर दो, सबको माफ़ कर दो, सबको माफ़ कर दो। हमारे यहाँ छोटी छोटी बात पर तलाकें हो रही हैं, हमारे यहाँ मसाइल आते हैं सेंटर पर, छोटी छोटी बात पर तलाक खुला, छोटी छोटी बात पर मुंह फुला करके औरत मायके में घर में, और अब तो माशाल्लाह मोबाइल है, ज़रा सी कोई बात शोहर बीवी फ़ोन लगा करके अम्मी इन्होंने ऐसा बोला वैसा बोला ये किया वो किया दिस और दैट न जाने क्या किया, क्या भाई गलत बात है, नरमी से काम लीजिए। नबी फरमाते हैं इन्नर रिफ़्क़ ला यकूनु फ़ी शैइन इल्ला ज़ानहु, कि नरमी जिस चीज़ में होती है उसको खूबसूरत बना देती है, वला युनज़ऊ मिन शैइन इल्ला शानहु, और नरमी जिस चीज़ से निकाल ली जाए वो चीज़ ऐबदार हो जाती है। आप सोचें ये नरमी का मतलब क्या है, झुकाव, आपके ये हाथ है ना, अल्लाह ताला आपके हाथ को ऐसा सीधा बना देता, ये पोर ये उंगलियां ये जोड़ ये सब कुछ ना होता, खाना कैसे खाते आप, खाना कैसे खाते, ये जोड़ अल्लाह ने किसे बनाया, ये खाली मुक्का मारने के लिए नहीं है, ये खाली खाना खाने के लिए नहीं है, इसका फायदा है इसका, ये जोड़ अल्लाह ने, उफी अनफुस सीखो ना, देखो अपनी जात में कितनी निशानियां अल्लाह की, अफला तुम सिर्फ दिखाई नहीं देते, अफो दरगुजर से काम लीजिए, नरमी इख्तियार कीजिए, और नरमी इसी नरमी की बुनियाद पर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के वालों का लोगों का दिल जीता, अल्लाह ने इसकी गवाही दी सूरह आले इमरान की आयत नंबर 159, फबिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिंत लहुम, अल्लाह की रहमत की वजह से आप इनके लिए नर्म हैं इसीलिए ये आपके करीब आते हैं, वलौ कुंत फज्दन गलीज़ल क़ल्बि लनफज्जू मिन हौलिक, अगर आप सख्त मिजाज होते आपका दिल सख्त होता नर्म मिजाजी आपके अंदर ना होती सारे लोग आपसे दूर चले जाते कोई आपके करीब नहीं आता। क्या कहते हैं, जालिम से लिया जुल्म का बदला न किसी वक्त, मारा भी तो अखलाक की तलवार से मारा, ये हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आप जानते हैं जब आपने दावत और तबलीग का काम शुरू किया कितने लोग मुसलमान हुए, कितने, चार, आपकी बीवी खदीजा, आपके चचाजाद भाई अली, आपके अपने गुलाम जैद बिन हारिसा, और आपके अपने दोस्त यार हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु, सिर्फ चार, ये शुरू की बात। लेकिन चलते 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 ये कारवा जब अपने आखिरी पड़ाव पर मंजिल पर पहुंचा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी का पहला और आखिरी हज किया, आपके सामने 1,00,000 से ज़ायद सहाबा मौजूद, 1,00,000 से ज़ायद, दुनिया ने सिर्फ 22 साल के अरसे में इतना कामयाब इंसान किसी को नहीं देखा, इतना कामयाब इंसान। और इसीलिए एक ईसाई मुअर्रिख माइकल हार्ट नामी बंदा जब 100 अजीम आदमी नामी 100 किताब लिखता है, ईसाई होने के बावजूद वो पहले नंबर पर हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिखता है और मुकदमे में लिखता है कि दुनिया मुझसे पूछेगी मुझे पता है, मुझसे सवाल करेगी दुनिया, ईसाई हो ईसा अलैहि सलाम का नाम पहले लिखना चाहिए, तुमने मुसलमानों के नबी का नाम पहले क्यों लिख दिया। जवाब यह है कि मैंने नबी की हर फील्ड का मुशाहदा किया, जिंदगी का हर हर गोशा देखा, और मैंने इतना कामयाब इंसान दुनिया के अंदर इतना कामयाब इंसान मैंने किसी को नहीं पाया, और इसीलिए मैं मजबूर हुआ कि मैं इनका नाम पहले नंबर पर रखूं। ये हमारा बंदा नहीं है, ये ईसाई आदमी गवाही दे रहा है। अफो दरगुजर से काम लीजिए, माफ़ कीजिए लोगों को, नरमी अपनाइए, मोहब्बत अपनाइए, सख्ती छोड़िए, बेजा सख्ती से चीज़ें ख़राब हो जाती हैं, नरमी अपनाएंगे लोग आपके करीब आएंगे। और आखिरी बात बता करके अपनी बात ख़त्म करता हूँ, और वो बात क्या है, नंबर 10, ये पैगाम भी है, दुनिया में कुछ ऐसा कर जाओ कि दुनिया आपके बाद भी आपका तज़किरा करती रहे। अगर यहाँ हम लोग अपने अपने आप से पूछें कि क्या हमने अब तक कोई ऐसा काम किया है कि हमारे बाद दुनिया हमको याद रखे, कोई ऐसा काम है, अक्सर लोगों का जवाब जीरो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काम किया, खूब काम किया, 22 साल लगे रहे
ना आराम देखा, ना सुकून देखा, ना चैन देखा, करते गए करते गए। अल्लाह का हुक्म था कुम फअंदिर, उठ जाइए डराइए, आपने डराया समझाया, लोगों को करीब लाए, लाते गए करते गए। अल्लाह ने सलाह क्या दिया, वरफअना लका ज़िक्रक, हमने आपका जिक्र बुलंद कर दिया। सुभानअल्लाह, ये मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है, हमें उनसे मोहब्बत है, हम उनसे मोहब्बत करते हैं, उनका नाम प्यार से लेते हैं, अदब से लेते हैं, उनकी सीरत पढ़ते हैं, अपनी ज़िंदगी में उनकी तालीमात को अपनाने की कोशिश करते हैं। तो कुछ ऐसा दुनिया में कर जाइए कि दुनिया आपको आपके बाद भी याद रखे। सिर्फ खा लेना, कमा लेना, अच्छा पहन लेना, अच्छा ओढ़ लेना और ज़िंदगी ऐसे जैसे तैसे गुजार देना, ये कामयाबी नहीं है। कामयाबी ये है कि आप कुछ ऐसा बड़ा कर जाएं कि दुनिया आपको आपके नाम के साथ याद रखे, आपका नेक नाम हो, आपकी अच्छी शोहरत हो, लोग आपका तذکرہ करें, आपका नाम ले तो मोहब्बत से लें, और जब आपका नाम ले तो लोग आपको दुआएं दें कि हाँ एक बंदा दुनिया में था, बड़ा नेक था, और दुनिया से जाने के बाद लोग आपके जाने के बाद राहत नहीं बल्कि तकलीफ़ महसूस करें कि अच्छा बंदा था, दुनिया से चला गया। ये 10 बातें थी जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के कुछ गोशे मैंने आपके सामने रखे हैं, वरना प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा ऐसी तमाम तर मिसालों गोशों हैसियतों से भरी हुई है। ज़रूरत इस बात की है कि हम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ें, आपकी ज़िंदगी का मुताला करें, आपकी तालीमात को पढ़ें, और आपने जो रोशन रास्ता हमें हमारे लिए छोड़ा है उस रोशन रास्ते को देखें और उसी रास्ते पर अपने आप को बाकी रखें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सभी को सुनी गई बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह जब तक दुनिया में जिंदा रखे, इस्लाम और ईमान पर जिंदा रखे, खात्मा हो तो खात्मा बिलखैर हो। वसल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबी अजमईन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ़ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए ज़रिया नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का ज़रिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।